यह है गीत गाने वाला पक्षी। इस पक्षी की आवाज बहुत ही ज्यादा खूबसूरत है और बात यहीं खत्म नहीं होती। यह पक्षी इंसानों और जानवरों की भी नकल करता है और ये देखने पर बहुत ही ज्यादा खूबसूरत लगता है। तो ऐसे ही गजब के फैक्ट जानने के लिए अभी अपने इंस्टीट्यूट चैनल को सब्सक्राइब कर लो। देखो, इस पक्षी का नाम है लायर्ड बर्ड। इस पक्षी को ऑस्ट्रेलिया में ज्यादा पाया जाता है और इस पक्षी की पूंछ 16 हिस्सों वाली होती है। लायर्ड बर्ड में ऐसी खूबी है, ये दूसरे पक्षियों की भी आवाज निकाल सकता है, जैसे कुत्ते भौंकने की आवाज, बिल्ली की आवाज, सीटी बजाने की आवाज और यहाँ तक कि गाड़ी के हॉर्न की भी आवाज निकाल सकता है। और ये 20 मिनट तक ऐसे गुनगुनाता है जैसे कोई गाना गा रहा हो। तो दोस्तों, ये बहुत ही कमाल का जानवर है।